What's up guys, कैसे हो आप सभी लोग। वेलकम बैक टू अनदर गेम प्ले वीडियो। तो आज हम दोबारा से करने वाले हैं वर्किंग एक्सपर्ट्स हिंदी। तो जैसे कि आप सभी लोगों को पता है, पिछली वीडियो में मैं कर चुका था और आज हम इसी ट्रिक से मारने वाले हमारी पोस्ट अभी। तो हम इसमें क्या है तो वेबसाइट भी है। तो शुरू करते हैं हमारी पोस्ट। तो इसकी पढ़ते हैं आगे। तो अभी गाइस अभी एक जोड़ पर की जरूरत नहीं है। यहाँ पर कॉल करते हैं। यहाँ पर सबसे महंगी बात मुझे दिख रही है 10 टन की। हमारे ट्रक कैपेसिटी जो है वो 15 टन की है। तो 15 टन के अंदर जो सबसे महंगी जो ट्रिप दिख रही है वो शायद यही है, ये वाली नासिक से सोलापुर की। तो शुरू करते हैं ट्रक। तो अभी जो हमारी ट्रिप है वो स्टार्ट करेंगे। जो हमारी गेम स्टार्ट होगी हमारा कैरेक्टर है। यहाँ पर ऊपर की तरफ काफ़ी पॉइंट भी देखने को मिल रहे हैं और नीचे काफ़ी सारे होते हैं, मतलब बोरिया है। अभी इस साइड में लकड़ियाँ है, इस साइड में एक वो पहाड़ दिख रहा है चट्टानी, और इस साइड में एक ट्रक दिख रहा है। तो ट्रैक्टर हम और एक ट्रैक्टर स्पीड और शूट करते हैं हमारे ट्रक। जो हमारे ट्रक है वो अभी खाली है, ये इसमें अभी तक कुछ लोड नहीं हुआ है। तो इस ट्रक को यहाँ से स्टार्ट करते हैं और बहुत ही जो हमारा ट्रक है वो राइट
75 पे भी आ रही है, जो दूसरा ट्रक था वो भी 75 पे भी जा रहा है। मुझे लगता है जो प्रोडक्ट का वो भी सेल होंगे, तो करते हैं अभी धीरे धीरे मतलब स्पीड में अभी थोड़ा सा जर्मनी वाला एरिया है, स्क्रीन में तो गाइस जो पेट्रोल पंप है वो नज़ारा तो पेट्रोल पंप अवेलेबल है, ठीक है। ओके, और काफ़ी सारे सारे जो ट्रक है वो मुझे काफ़ी सारे से कुछ ट्रक खाली दिखे, और मुझे ये मतलब नई नई क्लीनिंग मिल रहा है या फिर ऐसे ही घूम रहे हैं पता नहीं। तो गाइस अभी अच्छे हो गए हैं 3 घंटा और इसके 500 तक देखते हैं, इस गाड़ी को नुकसान तो नहीं हुआ, कुछ नुकसान तो दिख नहीं रहेगा। इसे वहाँ पर भी वो देखते हैं। चलिए कुछ प्रॉफिट से उतनी हुआ नहीं, कुछ ज़्यादा नुकसान हुआ भी नहीं, तो बढ़ते हैं ऐसे। अभी 75 पे बज गए, स्पीड धीरे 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 स्पीड ज़्यादा चलना पड़ता है, धीरे धीरे स्पीड में जो साइड में रास्ता है वो भी काफ़ी दूसरी गाड़ियाँ आती है, मतलब क्योंकि ट्रक बहुत रफ्तार से जा रहे हैं, तो ये सारी गाड़ी धीरे धीरे जाएगी ऐसे, ये सब धीरे धीरे बिल्कुल आपको बताइए देखिए गाड़ियाँ ये धीरे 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 आ रही है, वो रेसिंग चल रही है कार वाली, तो हम तो हमारे ट्रक में धीरे धीरे जा रहे हैं। तो अभी देख लीजिए बहुत अच्छे दिख रहा है, धीरे धीरे 16 मतलब अभी 16 तो हो ही गए गाइस, और जो हमारी जो गिनती है 16 तक की है अभी, तो ये सही एक मिनट भाई एक मिनट रुको, जैसे कि हमारा पूरी गाड़ी लगा दिया, गाड़ी लाइन में यहाँ पर पार्क किया हमने, तो गाड़ी हमने पार्क कर दी है, और इसी के साथ ये जो ट्रिप है ये खत्म नहीं हुई, तो ये जो ट्रिप के जो हमें पैसे मिले, हमारी जो लेवल है वो 2 लेवल पर हम पहुंच गए, मास्टर 2 लेवल पे, और हमें जो नए जो प्ले लोड है मतलब हम यार मतलब ग्रेवल ग्रेवल जो बोलते हैं गाइस पता नहीं मुझे, हमारे यहाँ पर स्टोर इसे खड़ी बोलते हैं, तो जो खड़ी है इसका अभी हमारा टायर अनलॉक हो गया, मतलब हम खड़ी भी अभी लोड करा सकते हैं, ठीक है। जो हमारी जो जॉब है ये कंप्लीट हो गई है, ये कंप्लीट होने की वजह से हमें मिले 12,890 रुपये, तो हम इसे कंटिन्यू कर देते, मतलब क्लेम कर लेते। तो गाइस मिलते हैं अभी अगली वीडियो में, बहुत जल्द हमें वो ट्रक खरीदना है और हमें ज़्यादा से ज़्यादा पैसे कमाने हैं, तो चैनल को लाइक कीजिए, फॉलो कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए, और नए नए दोस्तों में शेयर कीजिए आपके, और उन्हें भी बोलिए कि चैनल को सब्सक्राइब करने के लिए।